हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल रीचा सच्चे ब्लॉग। हम हैं बिनसर में और अब हम जा रहे हैं कल्याण बिष्ट दाना गोलू देवता टेम्पल। हम अब पहुंच गए हैं गोलू देवता टेम्पल। यहाँ पे कैमरा तो अलाउड है, लेकिन यहाँ पे लिखा है बंदरों से सावधान और घंटी बजाने के लिए भी मना किया है। यहाँ पे आपके पास जो होता है उनकी कोई गारंटी नहीं है, वो बंदर छीन के लेके जा सकते हैं। तो इसीलिए मैंने कोशिश की अंदर कैमरा लेके जाने की कि आपको मंदिर में दर्शन करवाऊँ और दिखाऊँ सब कुछ, लेकिन मंकी मेरे पीछे पड़ गया। इससे पहले कि वो मेरे से कैमरा छीन लेता, मुझे गाड़ी की तरफ वापस आना पड़ा और अपना कैमरा, मोबाइल, सब सामान गाड़ी में रख के वापस जाना पड़ा। ये देखिए लिखा हुआ है बंदरों से सावधान। मंदिर की वीडियो मैं ज़्यादा नहीं बना पाई, यहाँ से मुझे वापस जाना पड़ा।
like and subscribe and hit the notification bell so you get a notification every time we upload a new video. And that's all for today. Bye guys.